दोस्तों, ये हम सभी जानते हैं कि प्लेनेट मार्स पर पहले कभी लाइफ एग्जिस्ट किया करती थी और इसके रिगार्डिंग एस्ट्रोनॉमर्स पहले भी काफी सारे एविडेंस कलेक्ट कर चुके हैं। लेकिन रिसेंटली नासा के रोवर क्यूरियोसिटी ने एक बहुत ही क्लियर एविडेंस ढूंढा है। अगर हम पिछले सारे एविडेंस से कंपेयर करें तो क्यूरियोसिटी ने एक मैसिव ओशन एंड वेव्स के होने का एविडेंस ढूंढा है जो कि कई बिलियन ईयर्स के पहले का है। दोस्तों, क्यूरियोसिटी ने कई सारे इमेजेस का कलेक्शन भेजा है जिसमें कि काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स टेक्सचर्स एंड पैटर्न्स हैं, जो कि ये प्रूव करता है कि मार्स पर लेक तो थी और उस लेक से वेव्स भी फॉर्म होती थी। और इन फोटोज में आप क्लियरली देख सकते हैं कि इस लेक के वेव्स ने एक काफी अमेजिंग पैटर्न बनाया है, जैसा कि हम लोग यूजुअली बीचेस के किनारे देखते हैं। दोस्तों, ओशंस के तो एविडेंस हमें काफी मिल चुके हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि मार्स पर हमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के एविडेंस मिल पाएंगे? हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर। और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।